बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं शाहिद महमूद और आप मेरा डिजिटल चैनल देख रहे हैं शाहिद ऑफिशियल। ये जी एक बिल्ली ने बच्चे दिए हुए, उनकी वीडियो आपको दिखा रहा हूँ, देखें और बताएं कि आपको कैसी लगी। ये जी एक बच्चा ये 3 बच्चे तो ये हैं, देखें जी। एक बच्चा ये है जी, एक ये इनकी माँ है जी। ये देखें जी, एक ये देखें, ये देखें। दूसरा ये है जी, तीसरा ये है जी। ये देखें जी, वो आवाज़ें सुन के आ गई। चलिए जी, वीडियो देख के बताइएगा आपको वीडियो कैसी लगी। अच्छी लगे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और कमेंट्स में बताएं कि आपको ये कैसी वीडियो लगी। चलिए जी, अगली वीडियो तक इजाज़त दें जी। अल्लाह हाफ़िज़।